हेलो, आज हम खेलने जा रहे हैं एक नई गेम कार की। देखते क्या, हम इंडिया से है। अपन ये और आप नहीं जानते हो, मेरा नाम है क्रिस। चलो स्टार्ट करते। चलो 500 कॉइन मिल गया मुफ्त में, यानी कि फ्री में। ओ अपन को ये पहले से ही कार मिली है। ओ ये 60,000 की। अब गेम स्टार्ट करते हैं। पता नहीं कैसी है, अभी डाउनलोड करिए। ये क्या आ गया भाई? अच्छा, रेसिंग मोड करेगा, स्टंट मोड। चलो एक स्टंट मोड कमिंग सून है, तो रेसिंग मोड स्टार्ट करते। अपन खेलने वाले वन को अपन ही जीतेगा, कुछ भी कर लो अपन। अबे आजा, अबे हाँ, किधर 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 देखा ना, बोला ना अपन जीतेगा। ये क्या था? ये गाड़ी इतनी उछल क्यों रही है? अरे इसका टायर पंचर है। अरे इसका टायर सच में पंचर लगता है भाई, ठीक से चल ही नहीं रही है। अरे देखो देखो, ये बकवास गेम है भाई। अच्छी है, थोड़ी अच्छी है, बाकी बकवास गेम है। आप देख सके, इसका कंट्रोल देखो यार। ये देखो, बूस्ट मारा तो कैसा दिख रहा है। ओपी बोलते। एक और बूस्ट मार दिया। अरे गया। नहीं, जीत गया। अपन जीत गया। अपन देखो डांस भी कर रहा है। अपन जीत गया। अपन जीत गया। ओ भाई साहब, कितना ये इसका बाल देखो आप, घास फूस लटक रहा है। चलो अपन, ओ भाई साहब 3 स्टार। भाई साहब 1,1100 मिले। चलो कंटिन्यू करते, एक और गेम खेलता है। चलो देख, अपन तो इस बार भी जीतेगा। चलो, अगर मैं इस बार भी जीतता हूँ तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, और मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल वाला नोटिफिकेशन है उसको ऑन करके ऑल प्रेस कर दो, ताकि मेरे हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलने के लिए सबसे पहले। अबे होना यार, कितनी देर लगा था ये भी। ओ भाई नाइट मैच आ गया। नाइट में मजा आता है, क्या बोलते हैं ब्रो? कौन है? अपन सेकंड, फर्स्ट। ये बूस्ट मारने से होता क्या है? इतना ही तो है, सिर्फ एनिमेशन है, कुछ नहीं है बे। एनिमेशन में कुछ दिख भी नहीं रहा है मेरे को। मैं सबसे आगे हूँ, फर्स्ट पे हूँ। देखो लेफ्ट साइड, बे सेकंड हो गया। ये कौन है साला? इसकी भैंस की पूछ। अरे यार कुछ नहीं दिख रहा है। इसको तो अपन हराएगा, जी जान से खेल करेंगे हम। अबे यार फर्स्ट होना पड़ेगा यार। देख लो यार, ये बंदा क्या खेल रहा है। अब देखो
इसकी भैंस की पूछ, कितनी स्पीड में जा रहा है भाई ये। अबे यार सेकंड आ गया यार उसके पास। मेरी देख लो यार, बोलने के लिए कुछ शब्द नहीं है। एकदम से इसने बात बदल दी, जिस बात बदल दी। अब क्या कर ले हम लोग। कोई बात नहीं, सेकंड तो आया। थर्ड आने से बच गया। चलो देखते हैं, अब मिलते हैं अगले वीडियो पे। तब तक के लिए बाय बाय। अगर आपको कोई अच्छी और गेम्स मिलती है तो उसको भी मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दो, उसका भी वीडियो डालेंगे। चलो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय।